आप सबका स्वागत है आज की न्यू वीडियो में। तो आज बताने जा रहा हूँ पिपराइगांव का रेलवे स्टेशन। तो यहाँ का नज़ारा देखिए, कैमरा में थोड़ा इधर तो मैंने कुछ शॉर्ट वीडियो बनाई है जो कि जोड़कर एक वीडियो बनाई है। आप सब देखिए कैसा नज़ारा है, कैसा लग रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस। It keep coming back for more. You keep coming